अस्सलाम वालेकुम जी। भाई जी आपने मेरा बड़ा अच्छा व्यू दिया चैनल को, अच्छा लाइक वगैरह हुआ, शेयर वगैरह हुआ, इसलिए मैंने आपके लिए बहुत अच्छी एक और वीडियो नहीं लेकर आया हूँ जो विटामिन वगैरह के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ठीक है, 2 तरीके हुए मैं आपको कैप्सूल बताऊंगा। आपने मार्केट में सुने होंगे कैप्सूल एवियन, ये वो सब लोग कहते हैं। एक मैं परिंदों के लिए सबसे अच्छा ब्रीड के लिए और भी फार्मूला लेकर आया हूँ। आप इंशाल्लाह आप इसको लाइक भी करेंगे और शेयर भी करेंगे। इंशाल्लाह ये आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। थोड़े से बजट में आपका इंशाल्लाह ऐसा काम होगा कि जिंदगी भर आप मुझे याद रखेंगे। भाई जी विटामिन ई और आम फिश के तेल के कैप्सूल मैं बता रहा हूँ आपको। ये साइड पे वीडियो चल रही होगी, लिंक वगैरह पिक्चरें वगैरह आ रही होंगी। ये कैप्सूल है, इंशाल्लाह आप इनको यूज करवाएंगे और हमेशा मुझे दुआएं देंगे। और दूसरी बात ये है भाई, ये आपने इस्तेमाल कराने का मैं आपको तरीका बता देता हूँ। आपने भाई जी 1 किलो खाली बाजरा लेना है, जो आम बाजरा मिलता है वो बाजरा 1 किलो लेकर और 15 कैप्सूल आपने विटामिन ई के कैप्सूल हैं ये भाई, आम मार्केट से कॉस्मेटिक्स वाले की दुकान से मिल जाएंगे, मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगे। आपने 1 किलो दाने में जो खाली बाजरा है उसमें 15 कैप्सूल ये मिला देने हैं और दूसरा जो फिश ऑयल के कैप्सूल है, आम कैप्सूल है, तकरीबन 25 कैप्सूल आपने वो ले लेने हैं। इनको अच्छी तरह बाजरे में मिक्स करके ना आपने पूरे 2 दिन रखना है खुले बर्तन में रख। ठीक है, उसके बाद 2 दिन आपने भाई इसको धूप में रखना है। ठीक है, अच्छी तरह ये जो बाजरा वगैरह हो ना उसमें मिक्स हो जाए। फिर अपना जो दाना बना हुआ है वो मैंने तकरीबन 4 किलो दाने का नुस्खा बताया आपको। वो दाने में आपने मिक्स कर देना है, सूरजमुखी जो भी होगा ना सारे में मिक्स कर देना है। ये बाजरा अकेला आपने इनमें भिगोना है। आम जो बाजरा सादा आता है उसमें 25 कैप्सूल में दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, 25 कैप्सूल आपने फिश ऑयल के मिला देने और 15 कैप्सूल ई के मिला देने आपने। ठीक है, जो आपको कहते हैं ना विटामिन वगैरह ये वो, इससे भाई आपके अंडे जो नहीं फर्टाइल होते वो भी इंशाल्लाह फर्टाइल होंगे। दूसरी गल्ला आपके फीमेल और मेल इंशाल्लाह इससे एक्टिव रहेंगे। आप खुद बताएंगे ये चहके हुए बहुत ज्यादा और ठीक है, और अच्छी तरह चहकेंगे। जो परिंदा ज्यादा चहकता है बोलता है वो सबसे ज्यादा एक्टिविटी होता है। मैंने खुद अपने घर में बर्ड रखे थे, बहुत ज्यादा बर्ड थे, मैंने उसमें कम कर दिए। वो इसी वजह से इतना ज्यादा चहकते थे। ये मैं कैप्सूल वगैरह मैं यूज करवाता हूँ, ये साथ चल रहे थे। तो इंशाल्लाह आपको ये मेरी वीडियो पसंद आएगी। आपके परिंदे बहुत ज्यादा एक्टिव रहेंगे, एक्टिविटी में भी रहेंगे। ठीक है, और दूसरी बात ये है भाई, ये आप डालोगे ना आपको सर्दियों में किसी किस्म का कोई मसला नहीं आएगा, ना आपके परिंदों में कोई मसला आएगा इंशाल्लाह। इसके लिए मैं आपके लिए और मजीद वीडियो बनाऊंगा। आप इंशाल्लाह इसको कमेंट्स करें और लाइक करें और शेयर करें भाई। तो इंशाल्लाह जो भी मैं पंजाब के जो नुस्खे हैं, जो पंजाबी नुस्खे हैं, अंग्रेजी वगैरह नुस्खे नहीं है, मेरे पास आम नुस्खे हैं। इंशाल्लाह इससे आपका परिंदा इतनी ब्लीड करेगा, इंशाल्लाह आप मुझे दुआएं में याद रखेंगे। भाई जी ये सर्दियाँ गर्मियाँ आप ये कैप्सूल इस्तेमाल करवाएंगे, इसमें कोई इशू नहीं आएगा, कोई मसला नहीं आएगा। जो सर्दी हो या गर्मी हो आप इसको फार्मूले को कंटिन्यू भी रख सकते हैं, इसमें कोई मसला नहीं आएगा। जो उनसे अंडे वगैरह फलटाया नहीं ना होते, ये कैप्सूल मैंने 2 बता दिए हैं। इंशाल्लाह पहली दफा ही आप अंडे फलटायल होंगे और इंशाल्लाह आप मुझे भी दुआएं देंगे। ठीक है, मैं आपको दूंगा। आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें।